नमस्ते टू ऑल, हियर आई एम विद ए न्यू वीडियो रिलेटिंग टू इन्वेस्टमेंट्स अकाउंट एंड दिस इज रिवीजन वीडियो एंड प्लीज रिमेंबर दैट इट इज़ ए रिवीजन वीडियो. सो आई कांट राइट ईच एंड एवरीथिंग, सो वॉट एवर आंसर इज देयर आई विल एक्सप्लेन यू. आई मेड द आंसर बिफोर हैंड सो दैट वी कैन रिड्यूस द टाइम वाइल रिवाइजिंग. सो इन्वेस्टमेंट्स अकाउंट्स, in the previous videos we have seen fixed interest related securities, fixed investment relating securities, fixed income bearing securities, that is debentures or loans like that, and in that cum interest and ex interest. Cum interest means interest amount included in the either purchase value and sale value that will be separately shown, okay, by deducting the from the purchase value, sale value. And when interest due date is on the closing date, in the opening balance, closing balance, there will not be any amounts of interest due. But whereas when interest due date, okay, when interest due date is not on the closing date of books, okay, interest date is something and books of accounts are closing on some other date, in such a situation opening balance interest will come, closing balance interest will come, okay, interest due portion for 3 months period generally will come. So this is what we have discussed in the when interest due date is not on the closing date of the books of accounts. So quick revision mein kar raha hu. Next we have seen equity shares related problem. So in case of equity shares where income will be of variable nature, dividend income will come, okay, so the dividend will be declared by the company. So pre acquisition, post acquisition dividend, that part we seen. And in case of bonus shares, cost of bonus shares will be taken as nil. And in case of right shares, if right shares are purchased, then it will be shown in the books as purchase, and whatever right shares entitled sold to someone else, outside party, third party, that income received will be deducted from the cost of investment by crediting to the investment account, that we have seen in the previous video, part number 3. So now in this video we are going to see a comprehensive problem. And in your notes you may have found some brokerage charges etc. So do those problems also from the notes of investments account, which is already provided in your group. So I don't want to explain those things again. So these are the some other questions which are not dealt in the class, so that is why I am taking these in the as revision videos. So remaining things you can understand from the book itself. So brokerage, if any paid, will be, if it is of purchase value we will add brokerage, if it is of sale value, and say at the time of sale if any brokerage is paid, that will be deducted from the sale value. Please remember brokerage related point also. So next, our a comprehensive question we are going to discuss in this video, that is Mr. Shape dealt on stock exchange had purchased and sold leading scripts but did not maintain accounts in proper manner. He furnishes the following data: investments in hand as on 1st July 2010 को इनके पास ये details है, okay, 303% conversion loan, okay, 3% conversion loan, fixed interest bearing, so of rupees 100 each, purchased at 60 rupees, so cost will be 300 into 60, 18,000, and nominal value will be 300 into 100, 30,000. Okay, that is how we need to take. And there is another thing,
along with the loan equity shares of rupees 10 each of Everlight Limited, rupees 18 per share opening balance is there. 1009% preference shares of 100 rupees each of a Prosperous Limited at rupees 95 is the cost. So cost is here 60. Just a minute. So cost in case of conversion loans 60, in case of Everlight Limited shares 18 rupees, and in case of preference shares it is 95 rupees. So please remember these points. Transactions during the year, इस साल के ये transactions है कहते हैं. Okay, देखेंगे क्या क्या है. Purchases, 750 equity shares of rupees 10 each Everlight Limited at rupees. Already you are having some opening balance and you have purchased further more shares. 250 equity shares of rupees 10 rupees each small limited at 9 rupees. Further more equity shares you have purchased, but different company. This is small limited, this is Everlight Limited. So different we need to maintain different what we call different separate investment account. So next, 125 equity shares of rupees 10 each Bright Shipping Company Limited at rupees 12. So these are the purchases we made during the year. So please remember these are purchases, and there are some sales. So what are the sales? 103% conversion loan at rupees 65. Okay, 106% preference shares of Prosperous Limited. यहाँ पे 6% नहीं है, अपने पास Prosperous Limited के कितने वाले हैं 9%. सो बाई मिस्टेक दे हैव गिवन 6%. मेक ए करेक्शन ओवर देर, दैट इज 9% इंस्टेड ऑफ 6%. वी नीड टू टेक 9%. सो एट 99 rupees ईच. ओके, नेक्स्ट व्हाट दे आर सेइंग, इंटरेस्ट एंड डिविडेंड रिसीव ड्यूरिंग द ईयर. 3% कन्वर्शन लोन इंटरेस्ट 900, 9% प्रिफरेंस शेयर्स Prosperous Limited 9000, Everlight Limited dividend 20% on 1000 shares of 2000. Company has paid dividend on shares, so that also we will consider. But this dividend is not of pre-acquisition, we are the owners of the shares from the beginning. Okay, so we will consider this as current year income. So ek note bhi likhenge saath mein. Everlight Limited issued bonus shares. Bonus shares कौन इश्यू करे? Everlight Limited is issuing. Okay. Mr. Shape received 1000 equity shares of the company as bonus shares. ये point जो है ना, यहाँ पे नीचे answer जो दिए इन्होंने उसमें भूल गए, लेकिन अपन भूलने वाले नहीं है. Okay. तो यहाँ पे इन्होंने आंसर्स दे दिए. ये आंसर्स में दिस पॉइंट हैज़ बीन इग्नोर्ड, बट वी आर नॉट गोइंग टू इग्नोर ईच एंड एवरी पॉइंट, वी आर गोइंग टू सॉल्व. सर इतना बड़ा क्वेश्चन है, दिखने में बड़ा है लेकिन बहुत आसान है, एक एक करके करेंगे. वी विल टेक वन बाय वन एंड वी विल सॉल्व द प्रॉब्लम. सो फर्स्ट यू अंडरस्टैंड, देर आर थ्री इक्विटी शेयर्स अकाउंट्स, वन प्रिफरेंस शेयर अकाउंट, वन कन्वर्शन लोन अकाउंट. सो टोटल 5 अकाउंट्स वी नीड टू प्रिपेयर. 15 मार्क आसान से नहीं आने वाले हैं, ऐसा ही रहता है. सो लेट अस सी वन बाय वन. तो अभी ऑलरेडी 10 मिनट्स हो गया मैं एक्सप्लेन करने में ही. एंड समवन हु हैज़ अंडरस्टूड हाउ टू सॉल्व द प्रॉब्लम, आई विल टेल देम टू स्टॉप लिसनिंग टू द वीडियो, सॉल्व द प्रॉब्लम बाय यूर सेल्फ. ओके, and check your answers with the video later on. And those who don't know how to solve the problem while watching the video, you to make the solution so that you can understand how to do the problem. So those, there are two categories, one who know how to solve, one who is now
understanding. So those who want to use video for revision purpose use, those who want to check their answers they can also use. That's it. So मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगर आपको आंसर आता है तो डायरेक्टली क्या करो, आप वीडियो पॉज करके आप आंसर सॉल्व करो और चेक करो बाद में आंसर के साथ. दैट्स इट. ओके, सो इफ़ एनीथिंग गोस रॉन्ग यू कैन ईजिली आइडेंटिफाई, एक चेकिंग भी हो जाएगा. एंड दोज हु हैव डोंट नो हाउ टू सॉल्व द प्रॉब्लम दे वॉच द वीडियो टिल द एंड, लेटर ऑन यू डू द प्रॉब्लम विदाउट सीइंग द सॉल्यूशन. ओके, चलो अभी अपन प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे. फर्स्ट आई विल प्रिपेयर विच अकाउंट मीन्स 3% कन्वर्शन लोन अकाउंट. ओके, सो ओनली दैट इंफॉर्मेशन आई विल टेक, अदर इंफॉर्मेशन आई विल नॉट टेक. सो आई एम हाईलाइटिंग 3% कन्वर्शन लोन इज देयर. सो ओपनिंग बैलेंस परचेजेस में 3% के है क्या? नहीं है. सेल में 3% कन्वर्शन लोन है? यस है. एंड इंटरेस्ट रिसीव्ड में 3% कन्वर्शन लोन इंटरेस्ट रिसीव्ड इज ऑल्सो देयर. सो 3 points आर देयर रिलेटिंग टू दी 3% कन्वर्शन लोन. सो लेट अस गो टू दी 3% कन्वर्शन लोन अकाउंट. सो हियर आई हैव प्रिपेयर्ड वन ऑलरेडी फॉर्मेट. जो लोग वीडियो अभी देख रहे हैं दोस्तों वीडियो और दूसरों वाले जाले, फर्स्ट मेक ए प्रोफार्मा सिमिलर टू दी आंसर इन द बुक्स ऑफ मिस्टर शेफ. इन्वेस्टमेंट अकाउंट ऑफ 3% कन्वर्शन लोन अमाउंट इन रुपीस, डेट पर्टिकुलर्स नॉमिनल वैल्यू इंटरेस्ट कास्ट, डेट पर्टिकुलर्स नॉमिनल वैल्यू इंटरेस्ट एंड कास्ट, बिकॉज 3% लोन के ऊपर अपने को इंटरेस्ट आएगा एज वी आर इन्वेस्टिंग. सो लेट अस सी वन बाय वन व्हाट इज बीन गिवन देयर इन द क्वेश्चन. ऑन फर्स्ट जुलाई दे आर सेइंग देयर इज 300 rupees each of rupees 60 purchase value. So this is what we are going to write first in this. Okay, so debit side, first July 2 balance brought down, 300 into 60 and nominal value 100 rupees. So nominal value will be multiplied with the 300 into 100, 30,000. Is there any cum interest, ex interest? Nothing they have specified. Okay, so interest date diye to, if interest date is given, then we can calculate the ex interest and cum interest portion. But here they didn't give the interest due dates. So directly they are saying that if there is no cum interest and ex interest portion, so leave about it. So cost will be 300 into 60, 18,000. Next interest, next conversion loan related, next point is there is a sale of 100 units of conversion loan at rupees 65 each. This point we are going to see now. When you sell, there will be either profit or loss. So let us see the profit or loss on calculation. Okay, so let us see this one. Working note 1, we are dealing calculation of profit or loss on sale of 100 3% conversion loan. Sale price 100 into 65, they said. So 100 into 65, 6500. And purchase price is what? Purchase price given in the question is 60 rupees. So less cost 100 into 60, 6000. So profit will be 6500 minus
6500. C is equals to profit, that is A minus B, right? These things we need to show in the investment account also. So in the investment account, when you purchase, it will be on the debit side. When you sell, it will be on the credit side. So investment is a asset. So asset jara to credit ho jayega. So let us see in the investment account during the year they say. So 2010-11 by there is one more point before sale. There is one more point. Let me tell you. There is interest received during the year. So 900 rupees we are receiving on this. So 900, how we will receive? So first we will receive interest, then we are selling. That is what our assumption here, because 900 will be received on total 30,000 shares, because 3% is the rate of interest. Once you check what is the value of investment, nominal value 30,000, 30,000 into rate kitna hai 3%. So if you do 30,000 into 3%, it will be 900. So same I have taken here by bank, nominal value nothing will come, cost nothing will come, because interest we are receiving. So by interest 900. Hope till here you have understood. Next portion is our sale portion. So during the year 2010-11 by bank sale, how many units we have sold? 100 into rate 100 rupees each. So 100 into 100, 10,000 nominal value. And there is no cum interest and ex interest portion in this case. So interest already received. Remaining is the sale value, that is we can say 100 into 65. So it will be 6500. That is what we have taken here. This will come here. And this profit will come on the debit side. So during the year, two P&L account. Oh, do chile jare. Two P&L account, working note 1, nominal value nothing, interest column nothing, cost column we need to take 500 as profit on sale. So hope till here, no doubt. Everything is fine. Now we need to close the investment account. And when we will close, when it is 2010 and 11, okay, 2010 and 11 they are saying, okay, 10-11 means April to March will be the year ending. So by balance carried down, out of 300, out of 300 we have sold 100, we have sold 100, so remaining will be 200 units. So 200 into 100 rupees face value or nominal value, you can say 20,000. Interest is nothing, because interest due date is not given, entire interest is already received, nothing is due. Because you can assume that closing date only the interest due date, and sale is on the closing date, you can consider. What is the cost? 60 rupees. So 200 into 60, it will be 12,000. In other way you can do, what is your debit side total? Debit side total is how much? We are having 18,000 and 500. 18,500 is debit total. What is your credit total? Only this one is the credit total before balance. So 6,500 if you deduct from the 18,000, 12,000 will be your closing balance. So that only we have got here.
So hope you have understood till here. So total column 18,500, 18,500. Here ends the matter. Next, we need to total the here also nominal value 30,000, 30,000. Next, interest column is there. What is interest? We are having 900. Is there any debit side interest? No. So whatever interest received during the year will be transferred to P&L account on 31st March to P&L account. Balancing figure, interest column 900, total will be 900. So one account we have finished, remaining accounts we will do one by one. Till here, hope you have understood. One account, konsa complete kare apan? Conversion of loan. Okay, next we are going to see what we are having next, equity share. So let us see the equity shares account. So I will highlight the first equity shares. Abhi ek kaam ho gaya. Next, what we need to do, we need to take the equity shares. So let us take the equity shares information. 250 equity shares of Everlight Limited at rupees 18 purchase price, face value 10 rupees nominal value. And you have purchased Everlight 750 at rupees 23, face value being or nominal value being 10 rupees. Next, is there any sale? No, no sale is there. Dividend received on Everlight Limited 20% on 1000 shares. 1000 shares, okay, we will calculate just a minute. 1000 shares you are having, each share value 10 rupees. So nominal value 10,000. On 10,000, if you do 20%, it will become 2000, that is only been received. Okay, yaad rakho ye baad mein use hota. Next, don't forget this point. Everlight Limited issued bonus shares and Mr. Shep received 1000 equity shares, rupees nahi, 1000 equity shares of the company as bonus shares. Isko kitne shares mile? 1000 shares mile. Theek hai. So abhi apan kya karne wala hai? Equity shares account of Everlight Limited we are going to do. Wait a minute. So let us see the investment account of equity shares in Everlight. Okay, amount in rupees. So equity shares ka proforma kya rahega pehle? Date, particulars, nominal value, income, cost, date, particulars, nominal value, income, cost. तो आप लोग क्या करो, जल्दी से ऐसा प्रोफार्मा एक प्रिपेयर कर लो. ओके, इन्वेस्टमेंट अकाउंट का. हाँ, उसके बाद वीडियो फिर से स्टार्ट कर लो, पॉज में रख के पहले एक प्रोफार्मा लिख लो. चलो, उसके बाद क्या करना है, ऊपर जाके चेक कर लेना जो भी हाईलाइट करे. सो फर्स्ट वाला ये हो गया अपना. ओपनिंग बैलेंस कितना है? 250 यूनिट्स एट रुपीज 18 पर शेयर, फेस वैल्यू बीइंग 10 रुपीज. तो ये ही ले लेंगे अपन. सो हियर वी आर हैविंग ऑन 1st July 2010 टू बैलेंस ब्रॉट डाउन. 250 into 18 nominal value, 250 into 10. So 250 into 10 nominal value will become 2500. Income kuch nahi hai, kam dividend, ex dividend kuch nahi hai, to chhod do. So 250 into 18, 4500. So cost column mein likh diya maine. Achha, theek hai. Next, what happened? Chalo dekhenge. Everlight Limited में क्या हुआ? और एक बार purchases में Everlight है कितने? 750 face value,
एंड परचेज डेट 23. सो ड्यूरिंग द ईयर परचेज हुआ, तो परचेज हुआ तो डेबिट में आएगा, चलो वो भी ले लेंगे, डेबिट साइड में ले लो. 2010-11 टू बैंक परचेजेस, 715-23 कार्स, 715-10 नॉमिनल वैल्यू. सो 715-10 7500, इनकम कॉलम में कुछ नहीं आएगा. कार्स कॉलम में 715-23 कितना आ रहा, 750-23 मैं कैलकुलेटर लेके कैलकुलेट कर रहा हूँ, 17,250. तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 17,250. नेक्स्ट, उसके बाद क्या हुआ, देखो भाई उसके बाद क्या हुआ बोले तो, कुछ सेल हुआ क्या इक्विटी शेयर्स में? नहीं. एवरलाइट में, एवरलाइट में एक काम हुआ है, ये वाला डिविडेंड, डिविडेंड मिला है इक्विटी शेयर्स के ऊपर. कितने का? 1000 शेयर्स के ऊपर. ये 1000 × 10 नॉमिनल वैल्यू 10,000, 10,000 × 20% 2000. ये आपको याद रखने के लिए बोला था मैं इससे पहले भी. तो ये 2000 रुपीज़ डिविडेंड मैच हो रहा 1000 शेयर्स के ऊपर 20%. अभी आपने पास 1000 शेयर्स है क्या? पहले देखो, देखो देखो जाके, सी वी आर हैविंग ओपनिंग वैल्यू 250 एंड करंट ईयर परचेजेस 750, टुगेदर इट विल बिकम 1000. सो क्रेडिट साइड में 2010-11 बाय बैंक, ओके वैल्यू नॉमिनल वैल्यू 2500 प्लस 7500 10000, 10000 के ऊपर 20%, इट विल बी हाउ मच? इनकम डिविडेंड किस में आएगा? इनकम में आएगा, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर का इनकम नहीं है, करंट ईयर का डिविडेंड रिसीव्ड है. सो 2000 आई विल टेक इन द इनकम कॉलम. अगर प्रीवियस ईयर का है तो कास्ट में लेते थे अपन, याद है? इफ डोंट नो देन गो टू द प्रीवियस वीडियो पार्ट नंबर 3, सी दैट वीडियो, देन यू विल अंडरस्टैंड व्हाट इज बीन डन हियर. ओके, यहाँ तक हो गया अपना काम. इक्विटी शेयर्स के ऊपर डिविडेंड आया वो भी बोल दिए अपन. नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा देखेंगे क्वेश्चन में. नेक्स्ट पॉइंट बोल रहा है नो, बाय बाय बाय, रुको रुको रुको, ये लास्ट पॉइंट है, हाईलाइट करके रखे अपन. आई अनहाईलाइट इट. देखो फिर से एक बार बता दे रहा हूँ मैं यहाँ पे, एवरलाइट इश्यूड बोनस शेयर्स एंड मिस्टर शेप रिसीव्ड 1000 इक्विटी शेयर्स ऑफ द कंपनी एज बोनस शेयर्स. बोनस शेयर्स विल बी इश्यूड एट फ्री ऑफ कास्ट. तो किसमें आएगा? ओनली नॉमिनल वैल्यू कॉलम में आएगा. कास्ट कॉलम में क्या लिखना? नील लिखना. याद है क्या तुम्हें? याद है क्लास में जो बोले? चलो याद रखो, बोनस शेयर्स ड्यूरिंग द ईयर 2011-12 कितने बोनस शेयर्स मिले आपको? 2 बोनस शेयर्स आपको मिल रहे, 1000 शेयर्स. नॉमिनल वैल्यू कितना है? 10 रुपीज. 1000 × 10 10,000. इनकम कुछ है? नहीं रहेगा. कास्ट, कास्ट विल बी निल, 0000. प्लीज रिमेंबर, बोनस शेयर्स का कास्ट कुछ भी नहीं रहेगा, कास्ट विल बी निल. ओके, निल लेना है. चलो अभी एंड ऑफ द ईयर आ गया है इन्वेस्टमेंट अकाउंट में, तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट को क्या करना? क्लोज करना है. तो क्लोज करते वक्त डेबिट साइड में क्या क्या है देख लो. नॉमिनल वैल्यू 2500, 7500 प्लस 10,000, तो कितना होगा आपके लिए पूरा डेबिट साइड का टोटल 20,000 होगा है. अच्छा, क्रेडिट साइड में कितना लेना? बाय 31st December बाय बैलेंस कैरी डाउन सेम 20,000. कास्ट कितना होगा इनका कास्ट? अच्छा अच्छा, एक मिनट, कास्ट कॉलम देखो, आपके पास 4500 है एंड 17,250, टुगेदर इट विल बी
21,750, कैलकुलेटर ले लो, कैलकुलेट कर लो, 17 प्लस 4 21,750, 500 प्लस 250। ओके, तो कास्ट अपना होगा बाय बैलेंस कैरी डाउन। तो ये पूरे का कास्ट अब ये हो गया है, बिकॉज बोनस शेयर्स का कास्ट नील है। समझ में आया? चलो तो टोटल कर लीजिए, यहाँ पे टोटल आ जाएगा, यहाँ पे टोटल आ जाएगा। अब इनकम कॉलम क्रेडिट साइड में ज़्यादा है कितना, 2000, जो डिविडेंड रिसीव हुआ। क्या रिसीव हुआ? डिविडेंड, डिविडेंड आया, डिविडेंड इनकम। तो ये इनकम कहाँ पे जाएगा? डिविडेंड एट द एंड ऑफ द ईयर 31 मार्च, टू पी एंड एल अकाउंट बैलेंसिंग फिगर ओनली इनकम कॉलम में लिखो 2000। अब क्रेडिट साइड डेबिट साइड दोनों मैच हो जाएंगे। यहाँ पे आपके लिए स्पेशल पॉइंट्स दो लिखे, इट इज़ अज्यूम्ड दैट डिविडेंड रिसीव्ड ऑफ करंट ईयर ऑन ओरिजिनल शेयर्स ओनली, जो बोनस शेयर्स है इसके ऊपर कुछ डिविडेंड नहीं आया, क्योंकि क्वेश्चन में बताया ओनली ऑन 1000 शेयर्स यू आर रिसीविंग, ओनली ऑन हाउ मेनी शेयर्स यू आर रिसीविंग, 1000 शेयर्स यू आर रिसीविंग, सॉरी कहाँ पे है डिविडेंड, यहाँ पे ऑन 1000 शेयर्स यू आर रिसीविंग 2000 रुपीज़ एज डिविडेंड। तो बोनस शेयर्स के ऊपर अपने को कुछ डिविडेंड नहीं मिला है, बोनस शेयर्स अपने को लास्ट में इश्यू करे जैसा सोच लो। तो हियर एंड्स दी एवर लाइट लिमिटेड का इन्वेस्टमेंट अकाउंट। एंड वन मोर पॉइंट आई हैव हाईलाइटेड हियर, आप याद रखो, कास्ट ऑफ बोनस शेयर्स विल बी टेकन एज नील एज बोनस शेयर्स विल बी इश्यूड एट फ्री ऑफ कास्ट टू एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स। राइट, दो पॉइंट हो गए। चलो नेक्स्ट अकाउंट, छोटे मोटे अकाउंट है एक दो, वो भी कर लेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं है उसमें। वेट ए मिनट, ये कुछ सता रहा। तो चलो ऊपर जाके अभी अपने को और क्या करने का है, एक अकाउंट हो गया कन्वर्शन ऑफ लोन, दूसरा अकाउंट हो गया इक्विटी शेयर्स का। और इक्विटी शेयर्स परचेज हुए हैं स्मॉल लिमिटेड के, ब्राइट लिमिटेड के, छोटे छोटे अकाउंट्स हैं। 1,250 इक्विटी शेयर्स ऑफ 10 रुपीज़ ईच इन स्मॉल लिमिटेड एट 9 रुपीज़। पहले ये एक अकाउंट कर लेके आ जाएंगे फटाफट, कुछ नहीं रहेगा, आसान है। जैसे इससे पहले इन्वेस्टमेंट अकाउंट है वैसा ही, इन्वेस्टमेंट अकाउंट ऑफ इक्विटी शेयर्स इन स्मॉल लिमिटेड, डेट पर्टिकुलर्स नॉमिनल वैल्यू इनकम कास्ट, डेट पर्टिकुलर्स नॉमिनल वैल्यू इनकम कास्ट, ये सब रहेंगे। 2011-12 में परचेज करें, कुछ भी ओपनिंग बैलेंस नहीं है। टू बैंक, 250 × 9 रुपीज़ एंड 250 × 10 रुपीज़, 250 × 10 नॉमिनल कॉलम एंड 250 × 9 कास्ट कॉलम, यही क्लोजिंग बैलेंस रहेगा 31 मार्च 2010 में। बाय बैलेंस कैरी डाउन 2500 एंड 2250, तो टोटल भी वही आ जाएगा। ये हो गया बच्चों का खेल खत्म, फटाफट हो गया ना। नेक्स्ट और एक इन्वेस्टमेंट अकाउंट है अपने पास, चलो आगे बढ़ो। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट इक्विटी शेयर्स 125 इक्विटी शेयर्स ऑफ 10 रुपीज़ ईच, ब्राइट शिपिंग कंपनी 8 रुपीज़ 12 ईच। ब्राइट शिपिंग कंपनी से रिलेटेड ना सेल हुआ है ना एनी इंटरेस्ट रिसीव हुआ है, बस इतना ही ओपनिंग बैलेंस, कुछ नहीं है। तो ये भी एक एंट्री कर लेने का रहेगा। तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट ऑफ इक्विटी शेयर्स इन ब्राइट शिपिंग कंपनी लिमिटेड रुपीज़, डेट पर्टिकुलर्स नॉमिनल वैल्यू इनकम कास्ट, डेट पर्टिकुलर्स नॉमिनल वैल्यू इनकम कास्ट, 2010-11 टू बैंक, 125 × 12 कास्ट एंड 125 × 10 रुपीज़ नॉमिनल वैल्यू, 1250 एंड 125 × 12 इफ़ यू डू 1500, सेम विल बी योर क्लोजिंग बैलेंस, नो डिविडेंड रिसीव नथिंग, बाय बैलेंस कैरी डाउन
1250 एंड 1500 फटाफट धनाधन। चलो ये हो गया टोटल आल्सो खत्म। नेक्स्ट वी आर हैविंग व्हाट वी आर हैविंग नेक्स्ट मेजर अकाउंट। लेट अस गो टू दैट अकाउंट। बिफोर दैट आप एक छोटा सा काम कर सकते, मैं आपके लिए एक छोटा सा काम दे रहा हूँ। यहाँ पे आप यहाँ तक जो भी हुआ इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ओके अच्छा नेक्स्ट अकाउंट कौन सा बनाना अपन? नेक्स्ट अकाउंट बनाना है, ये क्वेश्चन में बच गया, प्रेफरेंस शेयर्स का। इक्विटी शेयर्स हो गया, अब प्रेफरेंस शेयर्स एक ही बचा है, वो भी कर लेंगे आराम से। तो प्रेफरेंस शेयर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन क्या क्या है अपने पास, वो एक बार हाईलाइट कर लेंगे। ये इक्विटी शेयर्स का हो गया, खेल खत्म, दुकान बंद। चले जाओ यार इक्विटी शेयर, इक्विटी शेयर पूरा चले जाओ, चले जाओ। राइट ओके लेट अस सी दी प्रेफरेंसेस। वेट टम मास 1009% प्रेफरेंसेस ऑफ रुपीस 100 ईच ऑफ प्रॉस्परस लिमिटेड एट रुपीस 95 कास्ट एंड परचेज प्रेफरेंसेस नहीं करें सेल सोल्ड 1000। यहाँ पे मैंने क्या बोला, ये 9% कर लो, 9% प्रेफरेंसेस ऑफ प्रॉस्परस लिमिटेड एट 99, क्योंकि प्रॉस्परस लिमिटेड के 9% के हैं अपने पास, 6% वाले नहीं। बाय मिस्टेक दे हैव रिटन एज 6% इंस्टेड ऑफ 9%। तो 9% प्रेफरेंस शेयर्स के ऊपर आपको डिविडेंड भी मिल रहा। तो डिविडेंड, सेल एंड ओपनिंग बैलेंस, दिस थ्री आर दे। लेट अस डू वन बाय वन। फर्स्ट एक काम कर लेंगे, ओपनिंग बैलेंस देख लेंगे। 1000 9% प्रेफरेंस शेयर्स 100 रुपीस ईच एट रुपीस 95 कास्ट। तो नीचे चले जाएंगे जल्दी से, ये हो गया है, हो गया है। इन्वेस्टमेंट अकाउंट ऑफ 9% प्रेफरेंस शेयर्स इन प्रॉस्परस लिमिटेड अकाउंट, जो भी अभी मेरे साथ में प्रॉब्लम कर रहे हो वो लोग क्या करो, वीडियो थोड़ा पॉज कर लेके प्रोफार्मा उतार लो, बाकी वीडियो देखने के बाद करने वाले बाद में कर सकते हैं। ओके लेट अस सी द आंसर नाउ। सो टू ओपनिंग बैलेंस ऑन 1st July टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 1000 एट 95 कास फेस वैल्यू 100, सो 1000 इंटू 100 कॉलम वी विल राइट, एंड फॉर प्रेफरेंस शेयर्स एंड इक्विटी शेयर्स इट विल बी सेम प्रोफार्मा, डोंट वरी। एंड कास्ट 1000 इंटू 95,000 टिल हियर नो प्रॉब्लम। ओके अभी इसके बाद क्या हुआ, डिविडेंड मिला है कंपनी को, किसके ऊपर मिलेगा डिविडेंड? आपके पास नॉमिनल वैल्यू कितना है 1 लाख, 1 लाख के ऊपर इंटरेस्ट रेट कितना है 9%, सो 1 लाख इंटू 9% इट विल बी 9000। आई विल शो द कैलकुलेशन आल्सो एंड इंफॉर्मेशन आल्सो। लेट अस गो अप टू द क्वेश्चन, यहाँ पे है। तो ऐसे प्रॉब्लम करते वक्त थोड़ा बार बार कहाँ पे जाना पड़ता, क्वेश्चन पे के पास जाना पड़ता, सीधे हियर 9% प्रेफरेंस शेयर्स के ऊपर डिविडेंड आया 9000 रुपीज। सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू राइट नाउ ऑन द क्रेडिट साइड इन द इन्वेस्टमेंट अकाउंट। बाय बैंक 1 लाख इंटू 9%, नॉमिनल वैल्यू में कुछ नहीं आएगा, इनकम है इसलिए कहाँ पे आएगा, इनकम कॉलम में, डिविडेंड इनकम है, कास्ट में कुछ नहीं आएगा, करंट ईयर का है इसलिए इनकम है।
okay, date during the year 2010-11. During the year 2010-11 itself, you have sold some preference shares at rupees 99. वो भी information अभी दिखा रहा हूँ मैं आपको, ऊपर लेके जाके एक मिनट, क्वेश्चन में जाओ, सेल वैल्यू क्या बता रहे हैं यहाँ पे देखिए, 109% प्रिफरेंस शेयर्स ऑफ प्रॉस्परस लिमिटेड सोल्ड एट 99 रुपीस, आपका कास्ट कितना है 95 रुपीस है, सेल कितने में कर रहे हैं, कितने में कर रहे हैं 99 में, तो 99 सिंपली 99 कुछ ब्रोकरेज वगैरह नहीं, माइनस 95, एक प्रिफरेंस शेयर के ऊपर आपको कितना प्रॉफिट आ रहा, 4 रुपये, वैसे कितने सेल कर रहे हैं 100, तो 100 इंटू 400, लेकिन इसी को थोड़ा अच्छी तरीके से क्या करना है, डिस्प्ले करना है। लेट अस गो टू द वर्किंग नोट ऑन कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट और लॉस ऑन सेल ऑफ 9% प्रिफरेंस शेयर्स। सो वर्किंग नोट टू, कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट और लॉस ऑन सेल ऑफ 109% प्रिफरेंस शेयर्स। यहाँ पे ए सेल प्राइस, अरे अरे दोनों निकल गए, ओके नो प्रॉब्लम, सेल प्राइस 100 × 99 9000 लेस कास्ट 100 × 95 9500, प्रॉफिट ऑन सेल 9900 − 9500 400 रुपीस, दिस विल बी शोन इन द इन्वेस्टमेंट अकाउंट ऑफ प्रिफरेंस शेयर्स। So on the credit side, first we will write buy 2010-11, buy band 100 × 99 and 100 × 100 nominal value में 10,000, 100 × 99, okay income में कुछ नहीं आएगा, 9,900 in the cost column, ये amount यहाँ पे आ गया है। अब ये प्रॉफिट आया तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट में डेबिट साइड आएगा, तो वो बात भी लिख लेंगे। टू पी एंड एल अकाउंट वर्किंग नोट टू से आया है, नॉमिनल वैल्यू में कुछ नहीं आएगा, इनकम भी नहीं है, कास्ट में लिखना है प्रॉफिट को, कहाँ पे लिखना, कास्ट में लिखना है, भूलना नहीं, ओके यहाँ से ये आ गया। नेक्स्ट वी नीड टू सी at the end of the year, okay, how much balance is left over? आपका debit side कितना है 1 lakh, credit side कितना है 10,000, तो balance कितना बचेगा, by balance carry down 1 lakh − 10,000 90,000 and 95,000 debit में और 495,400 debit total है, यहाँ पे इनकम कुछ नहीं, 95,000 नॉमिनल वैल्यू सेम रहेगा दोनों तरफ, एंड क्रेडिट साइड में आपका अमाउंट है 9,900, तो बैलेंस लेफ्ट ओवर विल बी 85,500। कैलकुलेटर लेके कैलकुलेट कर लो, और एक आसान तरीके से मैं बोल देता हूँ, आपके पास 1,000 है, उसमें से आपने कितने सेल करे 100, तो कितने बचेंगे 900 बचेंगे, ईच प्रिफरेंस शेयर रेट इज 95 रुपीज परचेस प्राइस, सो 900 × 95 इफ़ यू डू, 900 × 95 इफ़ यू डू, यू विल गेट दिस वैल्यू ओनली। तो ये अपना बैलेंसिंग फिगर है यहाँ पे, ओके एंड नेक्स्ट ये कास्ट कॉलम हो गया अपना। नेक्स्ट विच अकाउंट विच कॉलम इज देयर लेफ्ट ओवर इन इन्वेस्टमेंट अकाउंट, दिस इनकम कॉलम, यहाँ पे आपका डिविडेंड आया है, डिविडेंड 1,000 रुपीज, इट विल बी ट्रांसफर टू पी एंड एल अकाउंट एट द एंड ऑफ द ईयर, सो 31 मार्च 2011 टू पी एंड एल अकाउंट बैलेंसिंग फिगर। इनकम कॉलम में लिखना है 9,000, सो टोटल विल बी 9,000, यहाँ पे भी टोटल 9,000,
Here ends our investment account comprehensive problem revision. थोड़ा बड़ा है, कॉम्प्रिहेंसिव प्रॉब्लम है ना, ऐसा ही रहता है, करने में टाइम कम लेगा इफ़ यू आर परफेक्ट विद द इन्वेस्टमेंट्स अकाउंट्स. थोड़ा ज़्यादा प्रैक्टिस करो आ जाएगा. तो इफ़ यू लाइक द वीडियो जस्ट क्लिक ऑन द लाइक बटन ऑफ द वीडियो. एंड क्योंकि क्यों बोल रहा हूँ बोले तो स्टूडेंट्स प्रिफर द वीडियोज विच आर हैविंग लाइक्स. तो मैं इसलिए आपको लाइक करने के लिए बोल रहा हूँ, मेरे लिए थोड़ी नहीं कुछ नहीं मिलने वाला. ओके यहाँ पे ये इफ़ यू वॉन्ट टू टेक स्क्रीन शॉट यू कैन टेक. वैसे भी मैं डिस्क्रिप्शन में इसका आंसर आपको फॉरवर्ड कर देता हूँ, डोंट वरी अबाउट इट. पूरे ये तीन चार प्रॉब्लम है ना उसका पूरा मैं आपको दे देता हूँ, सो डोंट वरी अबाउट इट. नेक्स्ट व्हाट आई एम टेलिंग इज शेयर इट टू योर फ्रेंड्स, टेल देम टू वॉच द वीडियो, इट विल बी यूजफुल फॉर देम फॉर रिविजन पर्पस. ओनली फोर वीडियोज आर देयर ऑन इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग, सो प्लीज़ वॉच ऑल फोर वीडियोज, इट विल बी यूजफुल फॉर योर एग्जाम्स. क्योंकि सीखना बन तो जीतना बन, सीखते रहो जीतने के लिए. इफ़ यू डिडंट सब्सक्राइब द चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल एंड क्लिक ऑन द बेल आइकॉन सो दैट यू कैन गेट द नोटिफिकेशन एज अर्ली एज पॉसिबल व्हेन आई अपलोड द वीडियो. ओके टेक केयर, प्रिपेयर वेल, समर है, थोड़ा हेल्थ का भी ध्यान रख लो, थोड़ा पानी पी लो और प्रिपरेशन पे लगे रहो. जय हिंद.